मैं घर से खेत आया हूँ। खेत में आकर सरसों इकट्ठा किया हूँ। इकट्ठा करने के बाद मैं थ्रेसर को बुलाया हूँ। थ्रेसर बुलाने के बाद मैं सभी भाई को बुलाए हैं दाने के लिए। अवध भाई दा रहे हैं, विनोद भाई दा रहे हैं, सुलेंदर भाई दा रहे हैं, काका हमारे बैठे हैं और अवध भाई कुछ बता रहे हैं थ्रेसर के बारे में। और थ्रेसर बहुत पावरफुल है बता रहे हैं। ट्रैक्टर भी बहुत पावरफुल